सरिता ओके okay. गुड मॉर्निंग एवरीवन, आई मिस जोन रोजारियो. आई मिस जोन रोजारियो, प्रिंसिपल ऑफ तारापुर विद्या मंदिर एंड जूनियर कॉलेज, वेलकम यू ऑल टू दिस ओरिएंटेशन प्रोग्राम. आई फील प्रिविलेज टू लीड सच एन एक्साइटिंग एंड वाइब्रेंट स्कूल which offers great opportunities for the young people of Boisar. It is our goal to make each and every student to succeed. We offer our students the best possible opportunities to become confident, thoughtful young people who are prepared for any future challenges in an exciting and increasingly global world. At TVM, we are proud of our caring, inclusive and friendly eras, where we set high standards and expectations for our students to achieve and behave their very best. From the moment a new TVM student joins our school community, we want them to feel a sense of happiness and belongingness, as this is essential to their future success. Our super facilities and dedicated staff will enable to deliver courses in an environment that is intimate, friendly and supportive to every specific educational need. We create an atmosphere where you can feel relaxed and comfortable, which allows learners to really get to know their teachers. Due to the current pandemic situation, initially there was a chaos everywhere as how to manage teaching the students without wasting their precious time. Our teachers very skillfully and efficiently managed online teaching by using Blackboard for explaining concepts, equations, theorems, etc., which made learning interesting. We aim for all students to be happy, to be challenged in a supportive and safe environment, developing well-rounded, internationally and locally minded individuals who demonstrate flexibility and determination to succeed, equipping students with the skills and academic success required to access new opportunities and enhances their life chances, and consistently insisting on high expectations. TVM envisages an all-round and balanced education based on sound intellectual, physical, moral, and social information, as well as formation. Special stress has been laid on the character formation and development of personality. The aim is to make students well-versed, patriotic, law-abiding, and ceaselessly seeking excellence with a deep concern for all sections of the society. We are planning for foundation online classes for standard 11th for science and commerce streams. This will enable the students to know basic concepts and do well in their studies. I hope you will enjoy this foundation classes as well as today's orientation program. You will get to know a lot about this institution, which is well known in Boisar, and that is
Tarapur Vidya Mandir and Junior College. Take care, stay safe and endure. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you. So, good morning, all of you. To all the students. Now, as madam said, so we have arranged maximum possible combinations of subjects for at HSC and SSC levels. Okay, maximum possible. What are the, as per the need of the students, what are the subjects, additional subjects or optional subjects are required to be adopted. So we have adopted all that things. And at present, at present, we have 11th standard science bifocal and 11th standard science regular. Morning. Hello. Yes, please mute off. Hello. हाँ म्यूट करो अपने आप को, किसी को प्रॉब्लम है कुछ तो भी. तो अभी हमारे पास 11वीं के लिए दो कोर्सेस अवेलेबल है साइंस के लिए. एक तो 11वीं साइंस जो रेगुलर है और दूसरा जो है 11वीं साइंस बाईफोकल. ओके, और कॉमर्स के लिए भी हमारे पास दो मेन ब्रांचेस अवेलेबल है. एक तो 11 कॉमर्स बाईफोकल और दूसरा है 11 कॉमर्स रेगुलर. ओके, नाउ लेट अस सी, लेट अस डिस्कस अबाउट द 11th साइंस बाईफोकल. तो ये जो 11th साइंस बाईफोकल सब्जेक्ट है, इसमें सब्जेक्ट ऑफ स्टडीज क्या होते हैं तो वो अपने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है. इंग्लिश होता है, एक कंप्यूटर साइंस वन, फिर एक होता है कंप्यूटर साइंस टू, देन मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, और बाकी जो दो है वो कंपल्सरी सब्जेक्ट्स है, एनवायरमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट और एक फिजिकल एजुकेशन, दैट इज अ पीटी. ये जो मेन सब्जेक्ट्स है ये सारे 100 मार्क्स के लिए होता है. ओके, इंग्लिश कंप्यूटर वन, कंप्यूटर टू, मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, 100 100 100, टोटल स्कोर होता है 600 मार्क्स का. ओके, ये कंप्यूटर साइंस और कंप्यूटर साइंस वन और कंप्यूटर साइंस टू, ये जो दो सब्जेक्ट्स है ये 100 100 मार्क्स के होते हैं, लेकिन इसमें थ्योरी जो होता है वो 50 मार्क्स का थ्योरी होता है और 50 मार्क्स का प्रैक्टिकल होता है. और मोस्टली ये जो ग्रुप है ये इंजीनियरिंग के लिए जो लोग प्रेफर करते हैं, इंजीनियरिंग जिन्होंने फाइनल डिसीजन लिया हुआ है इंजीनियरिंग करना है, उनके लिए ये मोस्ट सुटेबल ग्रुप है, क्योंकि इसमें से हिंदी और बायोलॉजी ये दो सब्जेक्ट एलिमिनेट हो गए हैं और उनके बदले आया है कंप्यूटर साइंस वन और कंप्यूटर साइंस टू. आई थिंक इट इज क्लियर टू यू. दिस इज ग्रुप नंबर वन, ओके, विच इज नोन एज 11th साइंस बाईफोकल. ओके, नाउ द सेकेंड इज 11th साइंस रेगुलर. इन 11th साइंस रेगुलर ऑल्सो वी हैव गॉट नंबर ऑफ ऑप्शंस. तो पहला जो आप देख रहे हो ये बाय डिफॉल्ट होता है, जैसे दो लैंग्वेजेस, एक इंग्लिश एक हिंदी, बाकी चार साइंस सब्जेक्ट, फिजिक्स, मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और दो कंपल्सरी सब्जेक्ट, ये बाय डिफॉल्ट जो होता है वो है. सेकंड ग्रुप आप जो देख रहे हो वहां पर आपको हिंदी के लिए ऑप्शन दिया जा रहा है आईटी. ओके, जैसे इंग्लिश हिंदी के बदले आ गया आईटी, और फिर बाकी चार जो सब्जेक्ट्स है वो एज इट इज आ रहे हैं, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये भी सारे 100 100 मार्क्स के लिए है और सारा का सारा 600 का ब्रेकअप है. फिर आता है ग्रुप नंबर थ्री हमारा जो इसमें है, उसमें फिर वापस आपको इंग्लिश हिंदी दो लैंग्वेज रहते हैं और साइंस के सब्जेक्ट के बदले एक साइंस सब्जेक्ट होता है बायोलॉजी, जिसके बदले आप ले सकते हो ज्योग्राफी. ये फिर से जिनको इंजीनियरिंग के लिए ही जाना है उनके लिए ये दूसरा एक कोर्स अवेलेबल है हमारे पास, जिसमें आप बायोलॉजी को छोड़कर एक ज्योग्राफी इजी वाला सब्जेक्ट जो है, जो इजीली प्रिपेयर्ड हो जाता है, इजीली स्कोर भी हो सकता है, वो एक सब्जेक्ट यहाँ पर आता है. फिर नेक्स्ट स्लाइड,
फिर नेक्स्ट ग्रुप है हमारे पास वापस वही इंग्लिश आईटी, हिंदी के बदले आईटी, और फिर बायो के बदले ज्योग्राफी। यहाँ पर आपको फिर दो ऑप्शंस मिलते हैं, हिंदी के बदले में आईटी मिल सकता है और बायोलॉजी छोड़कर आप ज्योग्राफी ले सकते हो। इज दिस क्लियर? नाउ द नेक्स्ट ग्रुप इज अगेन इंग्लिश हिंदी, दो कंपल्सरी लैंग्वेज, और फिर मैथ्स के बदले आप ज्योग्राफी ले सकते हो। जिन लोगों को बायोलॉजी साइड जाना है, मेडिकल साइड ही जाना है, ओके, या मेडिकल या फार्मा साइड वगैरह जिनको जाना है, उनके लिए क्या होता है कि बायोलॉजी कंपल्सरी सब्जेक्ट हो जाता है। सो वो लोग इस टाइप का सिलेक्शन कर सकते हैं अपने करियर के लिए, इंग्लिश हिंदी, मैथ छोड़कर लिया जा सकता है ज्योग्राफी। ओके, आपको पता है सबको मैथ्स काफ़ी टाइम कंज्यूम करता है, इजी होता है लेकिन काफ़ी टाइम कंज्यूम करता है स्कोर करने के लिए। उसके बदले आप एक सिंपल सब्जेक्ट ले सकते हो, सिंपल एंड ईजी, दैट इज ज्योग्राफी। ओके, जिसको आप इजीली स्कोर कर सकते हो, जिसमें टाइम भी कम लगेगा, प्रिपरेशन टाइम। तो ये सिर्फ मेडिकल वालों, जिन्होंने मेडिकल के लिए जाना है, उनके लिए ही ये ग्रुप बना हुआ है स्पेशली। फिर आगे का एक और ग्रुप है हमारे पास, जहाँ पर फिर वापस दो ऑप्शन आपको मिलते हैं, हिंदी रिप्लेस हो जाता है आईटी से, हिंदी के बदले आप आईटी सब्जेक्ट ले सकते हो, और मैथ्स के बदले आप ज्योग्राफी ले सकते हो। ये दोनों लास्ट के जो दो ग्रुप है, ये स्पेशली जिन लोगों को मेडिकल साइड जाना है उनके लिए है। इसके पहले के जो ग्रुप थे, जो जिन लोगों को इसके पहले जो दो ग्रुप थे, वो जिनको इंजीनियरिंग साइड जाना है उनके लिए है, और स्टार्टिंग के जो दो ग्रुप है, जिनको दोनों ऑप्शंस रखना है, जो मेडिकल जाने की भी इच्छा रखते हैं, जम गया तो इंजीनियरिंग भी जाने की इच्छा रखते हैं, जिन लोगों का कुछ फाइनल डिसीजन ऐसा नहीं हो पाया है, उन दोनों के लिए लेना होगा चारों साइंस सब्जेक्ट, मतलब पहले दो ग्रुप में से कोई भी एक ग्रुप सिलेक्ट किया जा सकता है। तो ये हो गया साइंस के बारे में। अभी हम चलते हैं कॉमर्स की तरफ। तो 11 कॉमर्स बायफोकल, ओके, यहाँ पर भी हमारे पास एक बायफोकल कोर्स अवेलेबल है, जिसमें आपके दो रिप्लेसमेंट होते हैं, एक हिंदी रिप्लेस हो जाता है, हिंदी के बदले यहाँ पर आता है बैंकिंग 1, और एक कॉमर्स सब्जेक्ट होता है एसपी, सेक्रेटरियल प्रैक्टिस। ओके, कॉमर्स में एक्चुअली मेन चार कोर्सेस होते हैं, बुककीपिंग, देन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स जिसे ओसी कहा जाता है, फिर एक होता है इकोनॉमिक्स, और एक होता है सेक्रेटरियल प्रैक्टिस जिसे एसपी कहा जाता है। तो एसपी और हिंदी, ये दो सब्जेक्ट जो है वो रिप्लेस हो जाते हैं। हिंदी रिप्लेस हो जाता है बैंकिंग 1 से, और एसपी रिप्लेस हो जाता है बैंकिंग 2 से, और बाकी तीन कॉमर्स सब्जेक्ट रहते हैं, इकोनॉमिक्स, बुककीपिंग एंड अकाउंटेंसी, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स। और ये सब्जेक्ट अगर आप, ये ब्रांच अगर आप चूज करते हो, तो जिन्हें फ्यूचर करियर बैंकिंग लाइन में करना है, उनके लिए ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। जिन्हें फ्यूचर में बैंक प्रोबेशनरी ऑफिसर्स या बैंक ऑफिसर्स के बारे में जिनको प्लान किया है आगे फ्यूचर में इस टाइप की एग्जाम देना है, तो उनके लिए ये कोर्स काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर बैंकिंग के रूल्स रेगुलेशन, बैंकिंग के प्रैक्टिसेस, बैंकिंग के रजिस्टर जर्नल्स क्या होते हैं, इनके बारे में आपको इन पर टीचिंग किया जाता है, बैंकिंग 1 और बैंकिंग 2, ये दो सब्जेक्ट्स। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास 11 कॉमर्स रेगुलर। रेगुलर में फिर आप पहला ग्रुप देखोगे तो वहाँ पर सारे सब्जेक्ट बाई डिफॉल्ट आते हैं, इंग्लिश हिंदी, फिर चार कॉमर्स के सब्जेक्ट, जैसे मैंने कहा इकोनॉमिक्स, एसपी, बीके, ओसी, और लास्ट के जो दो है वो कॉमन सब्जेक्ट्स है, सबको करना ही होता है। पहला वाला एक जो इंग्लिश है, और लास्ट के जो दो है ईएसडी एंड पीटी, ये आप देखोगे तो सारे ग्रुप में ये कॉमन है, ये कंपलसरी सब्जेक्ट्स है। ओके, फिर ग्रुप नंबर 2 में क्या होगा, तो आप हिंदी के बदले आईटी ले सकते हो और चार कॉमर्स सब्जेक्ट आप रख सकते हो। ओके, इसमें सिर्फ हिंदी बदला जाएगा, हिंदी के ऑप्शन में आपको मिलेगा आईटी। फिर एक ग्रुप नंबर 3 जो आता है हमारा, वापस वहाँ पर इंग्लिश हिंदी कंपलसरी रह जाते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एक अच्छा ऑप्शन दिया जाता है कि एसपी जो कॉमर्स सब्जेक्ट है उसके बदले आप मैथमेटिक्स ले सकते हो। ये जो मैथमेटिक्स है ये कॉमर्स मैथमेटिक्स है। ओके, ये साइंस का मैथ्स और कॉमर्स का मैथ्स अलग अलग होता है, तो ये स्पेशली कॉमर्स का मैथ्स है, कॉमर्स के हिसाब से ही इसे डिजाइन किया जाता है। और जिन लोगों को आगे की सीए वगैरह की तरफ जाना है, कंपटीशन एग्जाम्स में जिनको जाना है 12 के बाद,
उनके लिए ये काफी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि उनके पास मैथ्स का बेसिक नॉलेज हो, क्योंकि आगे अगर कोई भी कंपटीशन एग्जाम में आप जाते हो तो मैथ्स कंपलसरी पार्ट होता है। तो उस हिसाब से इस ग्रुप को डिजाइन किया गया है कि यहाँ पर इंग्लिश हिंदी रहेगा और एसपी बदलकर मैथ्स रहेगा। और फिर अगला वाला जो ग्रुप है वो वापस वैसे ही सेम है, हिंदी को बदलकर आईटी मिलेगा और एसपी को बदलकर आपको मैथ्स मिलेगा। यहाँ पर भी आपको दो ऑप्शन दिए जा रहे हैं, एक हिंदी के बदले आईटी और एक एसपी के बदले मैथमेटिक्स। ये भी एक ग्रुप अच्छा है। ये जो आप देख रहे हो जहाँ पर आपको मैथ्स मैथ्स लिखा रखा है, ये स्पेशली सीए आईसीए वगैरह जो एग्जाम देने की प्लानिंग कर रहे हैं फ्यूचर में, उनके लिए ये ग्रुप हमने डिजाइन किया हुआ है। ओके ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास जो अवेलेबल कोर्सेस है उनके बारे में। बहुत सारे कोर्सेस अवेलेबल है, आई थिंक दैट वी कैन इजीली चूज वन ऑफ दिस ग्रुप एज पर योर डिसीजन। ओके, आपने फ्यूचर में क्या करना है वो आपको पहले डिसाइड कर लेना है, अच्छी तरह डिसाइड कर लेना है और उस हिसाब से आपको कोर्स सिलेक्ट करना है ताकि आपको इजीली अच्छे से स्कोर आ जाए और आप फ्यूचर में भी उसको अच्छे से कर पाए। ओके, सो थैंक यू फ्रॉम माई साइड। Now over to the next. Now we will see the sports facilities available at Tarapur Vidya Mandir. Okay, our sports in charge, Mr. Palsule, will guide you about this. Most of you already know him. Okay, as these are all, this is specially for Tarapur Vidya Mandir students, so you all know him very well. Let us, Sir Palsule, sir, take over. Good morning, all of you. Am I audible? Yes, sir. Yes, thank you. Good morning. Good morning, all of you. I am Mr. Prakash Palsule, TBM Sports in charge. And today I am here to give you what TBM gives you in the field of sports. We have very good in sports infrastructure. We have 20,000 square meters large playground with basketball, football, kabaddi, cricket with turf wicket. No school is having turf season cricket ground in the surrounding area. We also have 200 meters athletic track with good international quality high jump mat. We also have table tennis room, chess, carrom, karate. We are very much proud to say that we are having a well-equipped volleyball ground with floodlights. We have newly constructed a very good international level basketball ground in our sports complex. Expert coaches. We developed various sports skills. To develop various sports skills, we have appointed expert coaches for various games like football, volleyball, cricket, kabaddi, karate, basketball, etc., etc. Through these expert coaches, we give our students extra coaching of various skills of sports on Friday, Saturday, Sunday, which is helpful to perform them in various tournaments. We also organize practice matches for our players to boost their confidence and to perform well in the various tournaments. Tournaments. We give opportunities to our students to play in various government tournaments, which is called inter-school tournament. If they will win, yeah, they will perform well in a district level to national level. It is very beneficial for them to get extra sports benefit marks in a various boards exam. Last year, our 49 students from 12th standard and 35 students from 10th standard got extra benefits of marks in HSC and SSC exams. Also, these tournament certificates helps our students to get the degree level admission through sports quota at various universities. Association tournaments. We also give opportunities our sports players to show their extra talent and become a sports player through participating in various associations tournaments, like MCA, Mumbai Cricket Association, WIFA, West India Football Association, WIFA, Volleyball Association of India, Kabaddi Association, Maharashtra Amateur Athletics Association,
and we are affiliated with them. So we can participate in any tournament of their association tournaments. We are also associated with Tata Steel Sports Club, Tarapur, as well as with Jamshedpur branch. Through this, our various sports teams visit to Jamshedpur and get the extra coaching facilities through well-experienced coaches. Overall benefits of sports. Sports gives you confidence, courage, a physical fitness. It increases your decision-making capacity, also to protect yourself. It increases immunity power, which is very important nowadays. It also shows your extra qualification in your biodata. Sports person are always preferable for job in various organizations like military, police, some private organizations, some private companies, etc., etc. My school's aim is overall personality development or all-round development of our student. So we always encourage our sports player to participate in various sports. We also make sure that our players should not miss their academic portion and exam. So we give them extra time to prepare for exams and take their exam after their sports activity. So students, don't miss your chance to get admitted in TVM. Your future is here. If you are taking admission as a sports player, I assure you that definitely you will get a chance to perform at various levels. Thank you. Thank you, Wells. Thank you, students. Now, I will hand over mic to Mr. Nitin Gandhi for the next information. Thank you, Palsule, sir. Now, over to Nitin, sir. Okay, thank you, Palsule, sir. And let us continue with a little more information about our college. Myself, Nitin Gandhi, I teach English in Junior College. So, students, good morning, all of you. As you understand the subjects available and the other facilities available, let me tell you about some more. As you can see on the screen, I'm talking about several other activities like library, science laboratories, information technology, and computer science lab. So let us go ahead and see about them one by one. So let us see the next slide. Okay, as you can see in the picture, this is our library. As most of you, in fact, all of you are already TVM students, so there is no need for me to tell you more about it. But as you already know, we should be proud of, we have very well equipped, a very big library with more than 3,000 books of fiction, non-fiction, as well as some reference books for examination preparation. So, जैसे आपको पता है, हमारे कॉलेज में, स्कूल में इतनी बड़ी लाइब्रेरी है, वेल इक्विप्ड लाइब्रेरी है, और 3,000 से ज़्यादा बुक्स, किताबें हमारे लाइब्रेरी में है, जो अलग-अलग कैटेगरी में है, और not only students ke motivation ke liye, apart from that kuch competitive exams or reference books bhi yahan pe available hai jo students ko kuch exams ke preparation ke liye help karti hai. Now let us talk about the laboratories one by one. So as you can see in the picture, students, ye hamari physics lab hai. Science ke liye जो भी स्टूडेंट साइंस के लिए एडमिशन लेते हैं, उनको ये जानना बहुत जरूरी है कि प्रैक्टिकल इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट. थियोरेटिकल स्टडी के बाद प्रैक्टिकल्स की प्रॉपर फैसिलिटीज होना किसी भी कॉलेज में और उसकी प्रॉपर प्रैक्टिस मिलना, इनफ एम्पल प्रैक्टिस मिलना बहुत जरूरी होता है. एंड आई एम वेरी ग्लैड टू इन्फॉर्म ऑल ऑफ यू, हमारे कॉलेज में
एज यू कैन सी फिजिक्स लैब सारे इक्विपमेंट के साथ सारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो भी अवेलेबल है फॉर जूनियर कॉलेज रिलेटेड लाइब्रेरी प्रैक्टिकल्स एंड एक्सपेरिमेंट्स वो सारी यहाँ पे अवेलेबल की जाती है और स्टूडेंट्स को एक अच्छा टाइम दिया जाता है प्रैक्टिस के लिए. इसके अलावा हम आगे देखेंगे दूसरी लैब्स के फोटोज. ये है हमारी केमिस्ट्री लैब. केमिस्ट्री लैब के बारे में जो 10th स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स हैं उनको तो पता होगा कि दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट लैब्स इन एनी कॉलेज, पर्टिकुलरली बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ केमिकल्स एंड लॉट ऑफ केयर टू बी टेकन. सो इसका एक अच्छे स्टैंडर्ड का होना बहुत जरूरी होता है. आप जिन्होंने ये लैब देखी है बाहर से जो यहाँ पे आके इंक्वायरी कर सकते हैं कि वी हैव वन ऑफ द बेस्ट लैब्स अराउंड जो एकदम मॉडर्न क्राइटेरिया से बनाई गई है. सेफ्टी मेजर्स बहुत अच्छी तरह से फॉलो की जाते हैं बिकॉज दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ केमिस्ट्री लैब. एक्सपेरिमेंट करते समय कुछ अननेसेसरी थिंग्स हो सकती है केमिकल से, दे आर टू बी हैंडल विथ केयर. और बाकी भी सारी बहुत सारी चीजें जो बहुत ज्यादा केयर करने वाली होती है वो सारे स्टैंडर्ड यहाँ पे रखे गए है और स्टूडेंट्स को अच्छी प्रैक्टिस इस लैब में मिल सकती है. लेट्स सी विद द नेक्स्ट लैब. दिस इज अवर बायोलॉजी लैब. एज यू कैन सी देयर जो भी एक इसको मेंटेन करना, इसलिए आपको आप देखेंगे कि बहुत सारे स्कूल्स या कॉलेजेस में लैबोरेटरीज इतनी उस लेवल की मेंटेन नहीं की जाती, बट वी आर ग्लैड कि हम लोग उस तरह से एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से लैब मेंटेन कर पाते हैं क्योंकि वो हमारे स्टूडेंट्स के लिए बहुत जरूरी हमें लगता है. जब तक उन्हें थ्योरेटिकल नॉलेज के बाद उन चीजों का एक्सपेरिमेंट करने का चांस नहीं मिलेगा, उसकी प्रैक्टिस करने के लिए चांस नहीं मिलेगा और गुड इनफ टाइम नहीं मिलेगा तो उसका कुछ यूज नहीं है. सो वी डोंट कॉम्प्रोमाइज व्हेन इट कम्स टू अवर स्टूडेंट्स विद लैबोरेटरीज, स्पेशली विद ऑल साइंस लैबोरेटरीज विच यू हैव गॉट. सो दे विल गेट गुड इनफ प्रैक्टिस, गुड स्टैंडर्ड, वेल इक्विप्ड एंड मेंटेन लाइब्रेरीज. Okay, let us go ahead with the next lab. This is about our biology lab. This is, as we can see on the screen, this is our IT and CS lab. Here we have about 70 PCs with license Windows and Office copies, which you generally don't find elsewhere. This lab is very big. As you can see, at a time you can accommodate about 60-70 students there if time requires. जैसे कि आप देख सकते हैं पिक्चर में, ये हमारी आईटी और कंप्यूटर साइंस की लैब है. दोनों पिक्चर्स आपको दिख रहे हैं अलग अलग. यहाँ पे 70 के अराउंड हमारे पास कंप्यूटर्स है जिसमें हम कोई भी पायरेटेड विंडोज कॉपी यूज नहीं करते. हमारे पास विंडोज की लाइसेंस कॉपीज है, ऑफिस जो एमएस ऑफिस होता है उसकी भी लाइसेंस कॉपीज हम हमेशा सेफ्टी और सिक्योरिटी और डेटा के सिक्योरिटी के लिए इंश्योर करते हैं. ये पूरी एयर कंडीशनड लैब है जो ऑल्सो रिक्वायरमेंट होती है इन मशीन्स की कैपेसिटी मेंटेन करने के लिए. और हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जो आईटी और सीएस में एडमिशन लेते हैं हमारे जूनियर कॉलेज में, उनका मैक्सिमम टाइम इन्हीं लैब में जाता है क्योंकि उनका हर चीज इन कंप्यूटर्स और इन सारे उनका जो पोर्शन है, उनका जो सिलेबस है, उसकी ये रिक्वायरमेंट है. और हम इंश्योर करते हैं कि कभी भी इस चीज से कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाए और जितने भी स्टूडेंट्स हो हमारे उन सबको सेपरेट कंप्यूटर मिले. ऐसा नहीं कि एक के बाद एक किसी को नंबर लगाना पड़ रहा है. सारे स्टूडेंट्स को कंप्यूटर टाइम पे अवेलेबल होता है, प्रैक्टिस करने के लिए गुड इनफ टाइम मिलता है. सो देर इज नो डर्थ ऑफ इट एंड वी एंश्योर दैट एवरीथिंग वर्क्स टू द लेवल.
इसको मेंटेन करने के लिए हमने जो इलेक्ट्रिसिटी के प्रॉब्लम्स होते हैं उसके लिए डीजी का सपोर्ट भी रखा है. सो सपोज देयर इज सम इम्पोर्टेंट प्रैक्टिकल और इम्पोर्टेंट थिंग गोइंग ऑन इन द आईटी लैब विद दैट एसी एंड एवरीथिंग वी एंश्योर इफ देयर इज एनी इलेक्ट्रिसिटी इंटरप्शन देन वी इमीडिएटली हैव डीजी सपोर्ट. जनरेटर का सपोर्ट यहाँ पे हमेशा अवेलेबल होता है ताकि किसी जैसे नाउ दिस इज मानसून सीजन गोइंग ऑन तो किसी अननेसेसरी चीजों की वजह से स्टूडेंट्स की प्रैक्टिस नहीं रुकनी चाहिए. सो दिस इज अवर लैब एज यू कैन सी देयर. लेट अस मूव अहेड. नाउ अभी तक आप सारे स्टूडेंट्स ने ये जो ओरिएंटेशन में सारे स्टूडेंट्स है पेरेंट्स भी है उन्होंने सारी चीजें देखी. स्टार्टिंग से उन्होंने देखा कि हमारे कॉलेज में क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती है कौन से सब्जेक्ट्स अवेलेबल होते हैं. एक चीज के तरफ मैं आपका ध्यान ले जाना चाहता हूं जो हम सब लोग एक साल से ज्यादा हो गया फेस कर रहे हैं. ये साल शुरू हो गया है. वी आर इन द मंथ ऑफ जून और क्लासेस वुड स्टार्ट विद इन फ्यू डेज और अब भी हम देख रहे हैं कि फिजिकल स्कूल शुरू होने के कॉलेज शुरू होने के चांसेस नहीं दिख रहे. तो हो सकता है कि कुछ महीने initial months of this year also we'll have to manage with our online classes. जब हम junior college की बात करते हैं हमारा experience आपको पता है जो TVM के students है हम लोग online classes बहुत seriously लेते हैं और हमारा एक proper timetable और back to back live lectures होते हैं which I can say with our experience is something which is very commendable. So students को ऐसा feel नहीं होता कि उनका कुछ studies उनकी studies miss हो रही है. Because एक चीज होती है कि students को WhatsApp पे कोई videos का link भेज देना कुछ PDF file बना के भेज देना that is a different thing. When we say online classes I am talking about real live online classes. यहाँ पे दिए गए टाइम टेबल के हिसाब से एक एक टीचर लाइव आके पढ़ाता है और उसका बेनिफिट ये होता है कि खास करके जूनियर कॉलेज में जहाँ 11th और 12th स्टैंडर्ड के स्टूडेंट है उनको उनके स्टडीज में कुछ अफेक्ट नहीं होता है क्योंकि लाइव क्लासेस में लाइव इंटरेक्शन होता है और स्टूडेंट्स को उस समय ऑन द स्पॉट लाइव टीचिंग हो रही है रिकॉर्डेड वीडियोज नहीं है. तो स्टूडेंट्स को जो डाउट्स है जो एज यू नो ऑलरेडी हम माइक्रोसॉफ्ट टीम्स पे ये क्लासेस लेते हैं जो हमारे स्टूडेंट्स को हम उसका यूजर आईडी और पासवर्ड प्रोवाइड करते हैं जिसके हेल्प के वजह से स्टूडेंट्स ये क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं और ये पूरे लाइव क्लासेस एज मेनी डेज ये चलेगा ऑनलाइन क्लासेस उनकी स्टडीज जरा भी इम्पैक्ट नहीं होगी. ये चीजें अब पेरेंट्स को धीरे धीरे समझ में आ रही है और पेरेंट्स ने इस चीज को थोड़ा गौर से देखना चाहिए कि अगर आपका बच्चा 11th में है 12th में है तो उसके स्टडी के साथ आप नहीं खेल सकते. आपको ऑनलाइन टीचिंग में लाइव क्लासेस ही मिलने चाहिए तभी आपका बच्चा टीचर से बात कर सकता है टीचर को ऑन द स्पॉट क्वेश्चन पूछ सकता है. जो आई एम ग्लैड और आई एम वेरी हैप्पी एंड आई एम वेरी प्राउड टू टेल यू दैट वी इंश्योर कि हमारे जो क्लासेस होते हैं वो ऑनलाइन और लाइव क्लासेस होते हैं जिसका फायदा स्टूडेंट्स को मिलता है. सपोज दो महीने के बाद अगर कॉलेज चालू हो जाएगा तो तब तक जो ऑनलाइन हो रहा है वो भी इक्वली गुड है स्टूडेंट्स के लिए तो उनका स्टडी का लॉस नहीं होगा टाइम का लॉस नहीं होगा. एंड आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि हमारा जो पीरियड चल रहा है कोविड का हो सकता है कि सिर्फ इनिशियल मंथ्स ही बेकार हो जैसे प्रीवियस ईयर जो 10th और 12th की एग्जाम्स कैंसिल हुई है वो शायद आगे इस साल नहीं होने वाली है. सो एग्जाम्स होगी लेकिन अगर आपके बच्चों को ऑनलाइन प्रॉपर टीचिंग नहीं मिली है तो बाद में जब एग्जाम होगी तो वहां पे आपके बच्चों को प्रॉब्लम आएगा. इसलिए मैं वेरी प्राउडली बताता हूँ कि आप TVM में जब देखेंगे तो आपको स्टडीज ऑनलाइन टीचिंग प्रॉपर टीचिंग लाइव इंटरेक्टिव टीचिंग इसके बारे में कभी कॉम्प्रोमाइज किया हुआ नहीं देखेगा. आई होप आपको ये बातें समझ में आ गई होगी क्योंकि ये इस टाइम की सबसे बड़ी नीड है.
और अगर आपको ये समझ में आई हो या इसके बारे में कुछ डाउट है तो आप इसके बारे में बाद में स्कूल अथॉरिटी से बात कर सकते हैं. लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट इम्पोर्टेंट थिंग. आई नो दिस इज अ बिग क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ एवरी वन ऑफ यू स्टूडेंट्स पेरेंट्स सबके लिए एक बड़ा क्वेश्चन है एडमिशन प्रोसेस. सो एज यू नो द एग्जाम्स बीन कैंसल्ड बट देर इज अ डिफरेंट मैकेनिज्म दोज थिंग्स आर गोइंग ऑन. गवर्नमेंट के एजुकेशन डिपार्टमेंट के जो भी गाइडलाइंस आएंगे उस गाइडलाइंस के हिसाब से आपको हर चीज कन्वे की जाएगी और जो भी प्रोसेस डिफाइन होगी उसी प्रोसेस से आपके 11th के एडमिशन होंगे. जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एडमिशन फॉर्म्स आपको इन्फॉर्म किया जाएगा. एडमिशन फॉर्म सबमिट किए जाएंगे. मेरिट लिस्ट हर साल के जैसे हमारे यहाँ पे जो मेरिट लिस्ट बाहर डिस्प्ले होती है कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी के साथ आपको पता होता है कि आपका नंबर कौन सा है आपसे पहले किसको एडमिशन मिल रहा है उसके परसेंटेज क्या है. सो हर प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी के साथ और ऑनेस्टी के साथ एडमिशन प्रोसीजर होगी. हाँ इसके बारे में जो डिपार्टमेंट के गाइडलाइंस आएंगे उस तरह से आपको इन्फॉर्म किया जाएगा. अपार्ट फ्रॉम दिस जैसे कि इनिशियल प्रोग्राम में इनिशियल बिगिनिंग पार्ट में हमारे प्रिंसिपल ने आप सबको बताया कि वी आर प्लानिंग टू हैव अ फाउंडेशन कोर्स काइंड ऑफ स्टफ फॉर 11th स्टैंडर्ड स्टूडेंट जहाँ पे कुछ बेसिक चीजें वापस उनको रिवाइज की जाएगी जो जब भी हम लोग क्लासेज चालू करेंगे जब भी एडमिशन प्रोसीजर कंप्लीट होगी बाय दैट टाइम उनको उसके हेल्प हो जाएगी. सो रिगार्डिंग दैट फाउंडेशन कोर्स एंड एवरीथिंग वील इन्फॉर्म वील कन्वे दैट टू यू. So you should look forward to that course also and we'll provide this platform Microsoft Teams for that course and the details will be informed to you. Let us move on ahead now. So this was about the complete information. If there is any doubt among the students, there the numbers of the school college authorities have been provided to you. आप उन numbers पे contact करो. Subject combination अगर आपको समझ में नहीं आया है तो उसके बारे में आप information ले सकते हो. हम लोग ये जो आज orientation program हुआ है उसको record करके उसकी link भी आपको भेजने के लिए कोशिश करेंगे. आपके WhatsApp group पे वो link आ जाएगी आप तक वो link provide की जाएगी. तो जिनको doubt है वो वापस ये video को देख के घर पे ही अपना सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन डिसाइड कर सकता है या जो भी इंफॉर्मेशन प्रोग्राम में है उसके बारे में और इंफॉर्मेशन ले सकता है. अपार्ट फ्रॉम दैट आपको कुछ डाउट है या कुछ इंक्वायरी करनी है तो उसके लिए हमारे नंबर पास अवेलेबल है. आप उन नंबर पे कॉल करके वो इंफॉर्मेशन ले सकते हो. आई होप द इंफॉर्मेशन गिवन टूडे हैज हेल्प्ड यू. घर पे बैठ के आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल गई है तो आपका टाइम बचा है आपको सोचने के लिए प्लान करने के लिए एक अच्छी हेल्प मिल गई है. सो आई होप दैट दिस प्रोग्राम इज वेरी हेल्पफुल टू ऑल ऑफ यू. विद दिस आई टेक परमिशन फ्रॉम द अथॉरिटीज प्रिंसिपल एंड द सुपरवाइजर इफ दे वांट टू ऐड समथिंग. ओके सर. थैंक यू सर. ओके. थैंक यू नितिन सर. यस यस. थैंक यू नितिन. या सो ऑल द स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स जिन्होंने प्रोग्राम देखा आपको हेल्प हुई होगी. कॉन्टैक्ट नंबर्स अवेलेबल है उसके थ्रू आप इंक्वायरी कीजिए और आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन और बाकी चीज़ों के लिए प्लान शुरू कर दीजिए. थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग दिस प्रोग्राम. आपके फ्रेंड्स को भी ये बताइए और जब लिंक आएगी तो शेयर कीजिए. थैंक यू वेरी मच. सर डाउट सेक्शन एनी डाउट सेशन. हाँ इफ एनी बनी Anyone has any doubt, want to ask something, then we are here available. Any of the parents or any of the student, if still something, anything is not clear to you, then you can ask. Students, apna mic on karke aap. Haan, boliye. Sir, what will be the fees process for science CS?
What? Fees process, sir, for science regular that. Fee structures are already on our website. For all the streams, fee structure, detailed fee structure, month-wise fee structure is given on the website. And rest, any other additional information, if you want, you can take it and you can take it from our website. Our website, as you know, www.tvmschool.in. This is our website, and all the things are getting updated on our website. Regarding admissions also, we'll be keeping all the information on our website. So you visit our website and you'll come to know. Time to time, what are the circulars or what are the instructions we are receiving from the government? That also we'll try to keep it on our website for our students. Okay. You can see this slide. At the bottom of this slide, there is my number given. Two numbers are given. You can call me anytime regarding admissions or any doubt is there about the courses or any other thing. Okay, at the bottom of this leaflet, there are two numbers given that are my numbers. Okay. Anybody else? Okay, sir. Thanks. Okay then. Thank you, student. Thank you, parent, for joining this program on behalf of Tarapur Vidya Mandir, all of you. Thank you all. Thank you all. Okay, Sarita Madam.